बताओ बच्चों, मैं ये क्या बना रहा हूँ? अरे यार, आज तो मैं फिर से स्कूल को लेट हो गया। आज तो टीचर मुझे छोड़ेगा नहीं। अरे आज तो फिर से स्कूल को लेट आया है। अरे नालायक के बच्चे, आज तो बैठ जा, वरना आज के बाद लेट बताना। अरे ये गैजेट ले लो, गैजेट, ये बहुत कमाल का गैजेट है, ले लो गैजेट ले लो। अरे यार, ये तो वही बच्चा है जो मेरे स्कूल में हर समय लेट आता है। गैजेट ले लो, गैजेट, गैजेट ले लो। अरे यार, आज फिर मैं स्कूल के लिए लेट हो गया। अरे बेटे, तुम चिंता मत करो, मैं आज के बाद तुम्हें कभी डांट नहीं मारूंगा। मैं जानता हूँ तुम लेट क्यों आते हो।